नमस्कार दोस्तों, आइए आज बात करते हैं दीप्ति जोशी जी से। दीप्ति जी हमारे पास 2011-12 में आई थी, लगभग 10 साल पुरानी बात है। इनके बेटे कुणाल को कुछ सर्दी खांसी और एलर्जी की परेशानी थी। इन्होंने आज आकर के मुझे बताया, आज ये अपने देवर को अहमदाबाद से बुलाया है सर्दी खांसी के लिए। इनके देवर को भी लगभग 10 साल से सर्दी खांसी की परेशानी है, नाक में काफ़ी टेढ़ापन आ गया है, लंग्स की परेशानी हो गई है। आज दीप्ति जी ने बातों बातों में मुझे बताया कि 8-10 साल पहले जब ये हमारे पास आई थी तो इनके बेटे कुणाल को बहुत परेशानी थी, और जब से उसने होम्योपैथिक दवाई लिया उसके बाद से आज तक उसको परेशानी नहीं हुई। उससे पहले इन्होंने कई अस्पताल में उसको दिखाया था, अस्पताल में डॉक्टरों ने उसको ऑपरेशन के लिए बोला था। तो लोगों को लगता है कि होम्योपैथी दवाई बहुत लंबा खाना पड़ता है, ऐसा नहीं है। आइए जानते हैं दीप्ति जी से कि इनके बेटे को क्या परेशानी थी, इन्होंने उसको हमारे यहाँ लाने के पहले क्या क्या किया था, और होम्योपैथी लेने के बाद अभी वो कैसा है। जी दीप्ति जी बताइए प्लीज। नमस्कार सर, मैं दीप्ति जोशी, कुणाल की मम्मा। 2010-11 में मेरे बेटे को टॉन्सिल्स की बहुत ज़्यादा परेशानी थी, तो उसको सब एलोपैथिक दवाई में सब डॉक्टर को बॉम्बे हॉस्पिटल में भी खूब इलाज कराया। उसके बाद में उसको मैंने आपके पास लेके आई। आपने उसका इतना अच्छा ट्रीटमेंट करा कि आज 10 साल से उसे कोई परेशानी नहीं है, और इवन उसके बाद से हम घर के अंदर भी केवल होम्योपैथिक दवाई यूज करते हैं, ना कोई पेन किलर खाते हैं ना कुछ खाते। और आज मैं मेरे अपने देवर को लेके आई और उनको भी 10 साल से सर्दी खांसी और बहुत सारी क्रोनिक ऐसी अंदर लंग्स के अंदर प्रॉब्लम है, और मुझे विश्वास है कि आज आपकी दवाई से वो भी पूरे पूर्ण स्वस्थ हो जाएंगे। तो देखिए दोस्तों, ये कुणाल की मदर है। सर का इलाज एकदम लेटेस्ट और बेस्ट इलाज है। भलाई आप 6-8 महीने करें, लेकिन कंटिन्यूशन में रखें और उसको एकदम प्रॉपर तरीके से मैनेज करेंगे, आपकी बीमारी जड़ से चले जाएगी। मेरे बेटे को 10 साल बाद आज उसको न सर्दी होती है, न खांसी आती है, न कोई सांस की परेशानी, न कोई गले। डॉक्टर ने टॉन्सिल्स का ऑपरेशन बोला था, हमने कभी ऑपरेशन नहीं करवाया उसका, और न उसको आज तक टॉन्सिल्स की परेशानी हुई। और सब चीज खाता है, इमली खट्टा मीठा सब खा लेता है, कोई परेशानी नहीं है उसे। देखिए दोस्तों, दीप्ति जी बोल रही हैं कि अगर आप सर्दी जुकाम और टॉन्सिल्स के लिए ऑपरेशन के लिए जा रहे हैं तो पहले होम्योपैथिक दवाई लेकर के देखिए। बिल्कुल, होम्योपैथिक से बेस्ट कोई दवाई ही नहीं है टॉन्सिल्स में। सर्दी जुकाम और टॉन्सिलाइटिस के लिए होम्योपैथी से बेहतर कुछ भी नहीं है। ऐसे बच्चे जो 20-20 साल पहले मेरे पास आते थे आज बिल्कुल स्वस्थ हैं। 20-20 साल हो गया उनको सर्दी जुकाम और टॉन्सिल्स की परेशानी नहीं होती है। आपको थोड़ा समय 4-6 महीने जरूर दवाई खाना पड़ता है तो बिल्कुल स्वस्थ हो जाते हैं। तो अगर 4-6 महीने दवाई खा करके आप ऐसा 10 साल 20 साल स्वस्थ हो सकते हैं तो इससे बेहतर ट्रीटमेंट और क्या हो सकता है। तो आप भी अपनी किसी भी परेशानी, एलर्जी, सर्दी जुकाम या टॉन्सिल्स या किसी भी अन्य परेशानी के लिए होम्योपैथी ट्रीटमेंट लीजिए। होम्योपैथी ट्रीटमेंट के लिए हमको कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर है 07314989-287। नंबर फिर से सुन लीजिए, 07314989-287। थैंक यू, नमस्कार।